Hi everyone, let's continue our discussion on the topic of population interactions. I have already shown you different types of species in the previous class. These are the things that we have covered. I hope you will remember. In case you have not checked the video, please do check it in a sequence, in a series that we are doing, because the major topic that we are covering right now is the levels of organizations in ecology. Now that has 6 levels of organization. The first one was about organism or individual, then the second is population, to which I am taking into another detail and not doing separately, so that you have everything about one particular heading at one place. So even if you miss one video in the sequence, you can just check the playlist for the same. So if you just missed one video in the sequence, that's going to be slightly problematic for you to understand the further topics. The playlist links are shared in the description section of this particular video also, and it is given in all the other sections. Do subscribe to the Telegram channel in case you need to have any further updates, because that is where I would be continuously posting. So you can check the geography videos also in the series that we are doing. Please do like, comment, share and subscribe if you feel the contents are helpful to you in your preparation. The next topic that we will cover in the population is population interactions. Actually, this is the last major topic that we will cover in the population, and fir uske aage ke jo levels of organization hai wo hum karenge. Ab do species ke beech mein, theek hai, kis tarike ke interaction ho sakte hain? Population of two different species. So the interaction or interactions of population of two different species can have multiple forms. For example, either that interaction can be beneficial or that interaction can be detrimental, yani nuksandayak ho sakta hai. Beneficial matlab faydemand ho sakta hai, detrimental nuksandayak ya neutral, aisa ki fark hi na pade. Ab beneficial को हम अभी प्लस से डिनोट करेंगे, डेट्रीमेंटल माइनस से और न्यूट्रल जीरो से, ताकि ये कोडिंग आपको आगे समझ आए. अब ये जो चीज़ है, ये जो तीन तरह के पॉसिबिलिटीज़ हैं, दैट कैन हैपन टू इधर वन ऑफ द स्पीशीज और बोथ, है ना. मतलब दोनों स्पीशीज़, जो हम दो डिफरेंट स्पीशीज़ की बात कर रहे हैं, इधर दोनों के लिए बेनिफिशियल होगा, दोनों के लिए डेट्रीमेंटल होगा, दोनों के लिए न्यूट्रल होगा, या किसी एक के लिए बेनिफिशियल हो जाए, किसी एक के लिए डिट्रीमेंटल हो जाए, किसी एक के लिए न्यूट्रल हो जाए. ऐसा कोई भी पॉसिबल परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन बन सकता है. नाउ सो बेस्ड ऑन दैट वी विल हैव अ लिस्ट ऑफ 6 पॉसिबिलिटीज, जो कि हम समझेंगे कि उसके नेम ऑफ इंटरेक्शन क्या दिया जाता है. सो फॉर एग्जाम्पल, ऑन वन हैंड इफ यू हैव लेट्स से स्पीशीज ए, ऑन अनदर हैंड लेट्स से यू हैव स्पीशीज बी, and then we will see what could be the possible name of interaction, population interaction given to when these different species they interact with each other. So I have told you that 6 possible combinations hum isme karenge. So 4, 5 and 6th last one. Let's see. Ab maine aapko kya bola, the codings that we will cover. So if it is beneficial for any of the species or both of them, plus sign will be used. डेट्रीमेंटल या नेगेटिव या हार्मफुल के लिए माइनस, एंड न्यूट्रल के लिए जीरो. सो लेट्स से इफ इट इज़ पॉजिटिव और लेट्स से बेनिफिशियल टू स्पीशी ए एंड इट इज़ बेनिफिशियल टू स्पीशी बी ऑल्सो, देन द काइंड ऑफ इंटरेक्शन इज कॉल्ड एज म्यूचुअलिज्म. जैसे म्यूचुअल फ्रेंड्स होते हैं ना, यानी दोनों में कॉमन, यानी दोनों के लिए फ़ायदेमंद. ओके, दोनों के लिए बेनिफिशियल. अब अगर दोनों के लिए डेट्रीमेंटल है, नेगेटिव फॉर बोथ, देन इट इज़ कॉम्पिटिशन, कि वो कम्पीट कर रहे हैं, कोई एक दूसरे को एलिमिनेट कर सकता है. सो वन वुड बी बेनिफिशियल फॉर बोथ, दैट इज़ म्यूचुअलिज्म, अनदर इज़ योर कॉम्पिटिशन, दैट इज़ डेट्रीमेंटल फॉर बोथ. अब क्या हो सकता है, किसी एक के लिए फ़ायदेमंद हो सकता है और किसी दूसरे के लिए नुकसानदायक हो सकता है. ऐसे दो केसेस होते हैं, ठीक है, दो केसेस होते हैं इसलिए क्योंकि दोनों का अलग अलग नाम होता है. सो इन वन केस इट इज़ कॉल्ड एज predation, another case it is called as parasitism. जो parasites आप लोगों ने term सुना होगा, predation and parasitism. Now what, because in both these cases these are the common parameters that one of the species will be benefited, another would be facing the problem or the challenges. So predation के case में जो species benefit होती है, that is called as predator, यानी जो superior आप कह सकते हो to this species. और जो स्पीशी हार्मफुल कंडीशंस में होती है उसको हम प्रे बोल सकते हैं, ठीक है. अगर पैरासिटिज्म का केस है,
तो जो स्पीशी फ़ायदा ले पाएगी यानी बेनिफिट ले पाएगी वो होगी पैरासाइट, और जिसको नुकसान होगा दैट स्पीशी विल बी होस्ट. देन देयर कैन बी सम अदर पॉसिबिलिटीज ऑफ इंटरैक्शंस. फॉर एग्जांपल, एक के लिए फ़ायदेमंद है और दूसरे के लिए न्यूट्रल है, कोई फ़र्क ही नहीं पड़ना, या एक के लिए नुकसानदायक है एंड दूसरे के लिए न्यूट्रल है. सो इट इज़ ईदर बेनिफिशियल फॉर वन एंड हैविंग नो इम्पैक्ट ऑन द अदर, और हैविंग हार्मफुल इम्पैक्ट ऑन वन एंड हैविंग नो इम्पैक्ट ऑन द अदर. सो इन दिस केस द टू एग्जाम्पल्स दे विल बी कॉल्ड एज, इन दिस केस द नेम ऑफ द इंटरैक्शन इज कमेंसलिज्म एंड इन दिस केस द नेम ऑफ द इंटरैक्शन इज अमेंसलिज्म. So these are the three sets that you have to remember. The first one, both positive or both beneficial, beneficial that is mutualism. Second, both harmful that is competition. Then one positive, one negative, one positive, one negative. There are two combinations, predation and parasitism. And then one positive, one neutral, one negative, one neutral, commensalism and amensalism. Another common characteristics, if you see for these three of them, like predation, parasitism and commensalism. ठीक है, इन तीनों में एक कॉमन चीज़ होती है, जो इंटरैक्टिंग स्पीशीज होती है, यानी ये जो दो स्पीशीज आपस में इंटरैक्ट कर रही होंगी. सो द कॉमन थिंग हियर इज दैट द इंटरैक्टिंग स्पीशीज लिव क्लोजली टुगेदर. वॉट यू हैव टू रिमेंबर इज कि ये साथ में रहेंगे, ठीक है, दे विल बी लिविंग क्लोजली टुगेदर. इन तीनों के केस में, प्रिडेशन, पैरासिटिज्म एंड कमेंसलिज्म, इस केस में आपको ये चीज़ याद रखना है. नाउ फॉर दिस पर्टिकुलर वीडियो आई हैव चोजन द फर्स्ट टू सेट्स टू बी डन, म्यूचुअलिज्म एंड कॉम्पिटिशन. इसको अभी ख़त्म करेंगे, फिर आगे के जो हैं वो हम फर्दर वीडियोज़ में देखेंगे, सो दैट इट डजेंट गो वेरी लॉन्ग. लेट्स फर्स्ट स्टार्ट विथ म्यूचुअलिज्म. सो ऑफकोर्स यू हैव टू रिमेंबर दिस टेबल लाइक एनी थिंग, देर शुड नॉट बी एनी कन्फ्यूजन. But then there are certain examples etc. also to cover in all of these. So इसको भी हम डिटेल में समझेंगे. अब म्यूचुअलिज्म में हमने क्या देखा, that there will be benefits. Plus plus है ना, दोनों हमने देखा, स्पीशी ए स्पीशी बी, plus plus. So benefits on both the interacting species. There will be benefit on both the interacting species. अब हम यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स देखेंगे, एंड प्रीलिम्स में आए हुए भी क्वेश्चन हैं इस पर. फॉर एग्जाम्पल, दे हैव आस्क्ड यू अबाउट लाइचेंस, दैट दे आर द कॉम्बिनेशन, और लेट्स से दे आर म्यूचुअल रिलेशनशिप बिटवीन विच टू यू नो ऑर्गेनिजम्स और स्पीशीज. सो हियर द दे आर एग्जिस्टिंग बिकॉज ऑफ द म्यूचुअल रिलेशनशिप बिटवीन फंगस एंड फोटोसिंथेटिक, यानी वैसी एल्गी जो फोटोसिंथेसिस कर सकती है, फोटोसिंथेसाइजिंग एल्गी, या जिसको हम साइनोबैक्टीरिया भी बोलते हैं. इफ समबडी हैज़ डन द ज्योग्राफी वीडियोज विथ मी, यू नो दैट वी हैव टॉक्ड अबाउट ऑल ऑफ दीज इन द ओरिजिन ऑफ लाइफ ऑन अर्थ एटसेट्रा, ऑल ऑफ दैट टॉपिक. सो हियर इट इज़ अ म्यूचुअल रिलेशनशिप एग्जिस्टिंग बिटवीन द फंगस एंड द एल्गी और द साइनोबैक्टीरिया. Which means that both are getting benefit from each other, both are providing something to each other to exist together. That is why it is an example of mutual relationship. This question has already been asked in the prelims. When I'll be showing you the previous year questions, you should be able to now answer this particular question. Second example, if we see in this case, is of, see, all of these examples I have taken from your NCERT. I'll show you some of the images from there also. Now it is very important because you never know what examples they ask you in the exam. So here it is a mutual association, mycorrhizae ka association between fungi and roots of higher plants. Roots of higher plants. तो आपस में दोनों एक दूसरे को कुछ तो provide करेंगे. अब अगर हम देखेंगे तो fungi क्या करेगी, वो plants को, the fungi will help the plants in absorption of nutrients from the soil. ठीक है, nutrient को absorb करने में, क्योंकि roots की हम बात कर रहे हैं, तो मदद करेगी fungi. तो fungi ने अपना role play कर दिया, और ये plants क्या करेंगी, plants will provide the fungi with energy yielding carbohydrate. Energy देने वाली carbohydrates provide करेंगी.
carbohydrates. So a mutual relationship will exist between the fungi and the roots of the higher plants, which is an example of mycorrhizae. The third and very good example actually, which we often witness in our day-to-day life, or let's say the surrounding, is the mutual relationship between your plants and animals. So plant-animal relationship is one of the best examples for mutualism that could be considered. जैसे कि इसमें क्या हो जाएगा, सबसे बेसिक चीज़ जो है, अब प्लांट्स जो हैं उनको उनका फर्दर उनको हेल्प कैसे हो सकता है. अगर आप प्लांट्स की बात करोगे तो दे नीड पॉलिनेशन एंड सीड डिस्पर्सल. ठीक है, कि उनके जो पॉलिन ग्रेन्स हैं वो कोई एक जगह से दूसरे जगह पहुंचा दे, दैट शुड बी कैरीड ऑन फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर, तभी वो प्लांट आगे जो है आपका ग्रो करेगा दूसरे जगह पर भी. और सीड डिस्पर्सल, अगर किसी प्लांट की सीड है तो वो दूसरे जगह पहुंच जाए. सो देर आर डिफरेंट एजेंट्स ऑफ पॉलिनेशन एंड सीड डिस्पर्सल. कुछ तो नेचुरल एजेंट्स हो जाएंगे लाइक विंड, वाटर एक्सेट्रा, बट देन दीज लाइक एनिमल्स हो गए, बर्ड्स हो गए, दीज आर अनदर एजेंट यू कैन से. तो एनिमल्स क्या करेंगे, प्लांट्स को हेल्प करेंगे किस चीज़ में, इन पॉलिनेशन एंड सीड डिस्पर्सल. और प्लांट्स जो हैं वो एनिमल्स को क्या प्रोवाइड करेगी बदले में. अब एनिमल्स इफ दे आर हेल्पिंग द प्लांट्स इन पॉलिनेशन और सीड डिस्पर्सल, द एनिमल्स वुड ऑल्सो वॉन्ट टू गेट समथिंग. सो वॉट द प्लांट विल गिव टू द एनिमल, द प्लांट विल गिव द पॉलन, नेक्टर, जो जूस होता है ना, एंड जूसी फ्रूट्स एक्सेट्रा, ये सारी चीज़ें देंगी टू द एनिमल्स. तो दोनों फायदे में हैं, म्यूचुअल रिलेशनशिप एग्जिस्टिंग. नाउ व्हाट कुड बी अ प्रॉब्लम इन दिस केस, now what can happen, let's say there are certain animals which might not want to help the plant in pollination or seed dispersal but want that nectar, that juice from the plant. लालच हो सकता है ना, cheating कर सकते हैं. तो animals कुछ ऐसे हो सकते हैं जिनको plant से तो वो juice चाहिए, nectar चाहिए, pollens चाहिए, लेकिन वो pollination या dispersal में help नहीं करेंगे. तो इस तरह के case को solve करने के लिए या फिर इस तरीके के cheating को prevent करने के लिए नेचर का जो मैकेनिज्म है, सो टू प्रिवेंट चीटिंग, एक चीज़ होती है म्यूचुअल रिलेशनशिप में जो हम समझते हैं एज को इवोल्यूशन. सो को इवोल्यूशन हैपेंस इन द म्यूचुअलिस्ट्स. अब जैसे यहाँ पे क्या होता है, अब फॉर एग्जांपल इन मेनी स्पीशीज ऑफ फिग ट्रीज, अभी आपको इमेज दिखाऊंगी, देर इज टाइट 1-to-1 रिलेशनशिप. टाइट मतलब वेरी स्ट्रिक्टली रिजिड, टाइट 1-to-1 रिलेशनशिप विद द पॉलिनेटर स्पीशीज ऑफ वास्प. वास्प आपको पता है कभी कभी आ भी जाता होगा घर में, जो लोग थोड़े पेड़ पौधों के बीच रहते होंगे, तो वो एक पॉलिनेटर स्पीशीज़ है जो पॉलिनेशन में मदद कर सकता है. और यहाँ आपका फिग ट्रीज़ की जो स्पीशीज़ है, अब इनके बीच में देर इज टाइट और वेरी रिजिड और वेरी स्ट्रिक्ट 1-to-1 रिलेशनशिप. वॉट हैपन्स इन दिस केस इज, वॉट इज मेंट बाई दिस टाइट रिलेशन, दैट इज अ गिवन फिग स्पीशीज कैन बी पॉलिनेटेड only by its partner wasp species. कि आप वो particular मतलब wasp species जो है वो उसको मदद करेगा pollination में, तभी वो उसको कुछ provide करेगा, fig tree जो है उसको pollen या nectar provide करेगा. ठीक है, so that particular partner wasp species only will be able to maintain a relationship here, no other and none another. ठीक है, this I have written wasp species and none other. None of the other species will be able to get that. Very simple. तभी तो आप वो cheating वाली चीज़ जो है उसको prevent कर पाओगे. तो co-evolution को हम और एक चीज़ तरीके से समझ सकते हैं, that is evolution of flower and pollinator species, जो उसको pollination में मदद करेगा, linked to each other. ठीक है, it is linked to each other. Co-evolution मतलब दोनों इवॉल्व करेंगे, both of them will evolve together. It will not mean that one will evolve and the other will just be able to use it for its own advantage. It will not happen. So they both will be able to
evolve together. Let me try to show you this image here. Okay, this is one. This is taken from your NCERT book itself, biology. So you can see the mutual relationship between fig tree and the wasp. The fig flower is pollinated by the wasp. So you can see यहाँ पर, ठीक है, wasp जो है वो pollinate कर देगा इसको, and the wasp laying eggs will be taken care of in the fig fruit. ये जो eggs ले करेगा wasp जो है वो आराम से fig tree के fruit में आराम से वो stable रह सकते हैं, सही से रह सकते हैं, उनको कोई disturb नहीं करे, protected रह सकते हैं उनसे. So that mutual relationship, one on one hand pollination, another is कि जो यहाँ पर वो अपना एक्स ले कर सकता है और वो यहाँ पर प्रोटेक्टेड रह सकता है. सो दिस इज़ वन एग्जाम्पल. अनदर एग्जाम्पल विच आई गिव यू इन राइटिंग ऑल्सो इज ऑफ दिस, ठीक है, दिस इज बी अ पॉलिनेटर ऑन द ऑर्चिड फ्लावर. आपको दिख रहा होगा, इस तरीके से इस इमेज को ध्यान से देख लीजिए, बिकॉज दिस आई विल एक्सप्लेन. अब यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे एक एक्सेप्शन होता है. इन दिस एक्सेप्शन व्हाट इज हैपनिंग, फॉर एग्जाम्पल इफ यू टॉक अबाउट कि ऑर्चिड्स जो हैं उसकी जो पैटर्न है, फ्लोरल पैटर्न एज इन यू नो फ्लावर जिस तरीके से बना हुआ है, सो दैट इज ऑफकोर्स एबल टू अट्रैक्ट सो मेनी पॉलिनेटर इंसेक्ट्स, ठीक है, लाइक बीज एट्सेट्रा. एंड इफ दे विल बी एबल टू अट्रैक्ट द पॉलिनेटर, दे विल डेफिनेटली बी हेल्प्ड फॉर द पॉलिनेशन. सो देयर विल बी गारंटीड पॉलिनेशन, ठीक है, दैट इज प्रिटी ऑब्वियस. बट नॉट ऑल द ऑर्किड्स ऑफर रिवॉर्ड्स. सो इफ दे आर एबल टू अट्रैक्ट द पॉलिनेटर एंड द पॉलिनेटर इज हेल्पिंग इन पॉलिनेशन, the orchid flower should also be able to provide something in return or give some reward in return, but not all the orchids offer rewards. So there is, for example, one example jahan par ki cheating yahan par bhi hoti hai, sexual deceit. So what is it, we will write about it, just a moment, some other tab just got opened. Yeah, okay. So this is the example of your Mediterranean orchids. अब इस तरह की जो orchids होती हैं, what they do, they employ sexual deceit to get pollination done by a bee species. बी से पॉलिनेशन करवाने के लिए वो एक तरीका ढूंढती हैं, या चीटिंग का तरीका, डिसीट, धोखा देने का तरीका, दैट इज सेक्शुअल डिसीट. अब यहाँ पर क्या होता है, अब इस ऑर्किड का जो वन पेटल होता है ना, उसमें एक पेटल जो होता है रिजेंबल्स फीमेल बी. अगर कोई मान लीजिए फीमेल बी होगी तो वो जिस तरीके का उसका साइज होगा, ठीक है, या कलर होगा या मार्किंग होगा, उससे रिजेंबल करता, एक पेटल रहता है इस फ्लावर में. अब इससे क्या हो जाएगा, दैट विल अट्रैक्ट द मेल बी. सो मेल बी इज अट्रैक्टेड टुवर्ड्स, अज्यूमिंग दैट दैट पर्टिकुलर पेटल इज अ फीमेल बी, सो मेल बी इज अट्रैक्टेड एंड द मेल बी परफॉर्म्स स्यूडो कॉप्यूलेशन, काइंड ऑफ रिप्रोडक्शन यू कैन से. स्यूडो इज लाइक फॉल्स, अट्रैक्ट होकर, धोखे में आकर के, स्यूडो कॉप्यूलेशन, ठीक है. सो द मेल बी स्यूडो copulates with the flower considering that it is a female bee. Ab, now that the male bee is on the flower, what will happen, there will be pollen dusts on that particular bee also, so we'll have the pollen dusts on it. Ab isse kya ho jayega, will transfer it, ab is bee ke upar jo pollen dusts aa gaye, अब वो जब किसी दूसरे फीमेल बी के साथ सूडो कॉप्यूलेट करेगा, या लेट्स से किसी दूसरे फ्लावर के साथ सूडो कॉप्यूलेट करेगा, तो उसको ट्रांसफ़र कर देगा. सो ट्रांसफ़र इट वाइल सूडो कॉप्यूलेटिंग विथ अदर फ्लावर, दिस हैज़ अ वेरी हाई प्रोबेबिलिटी एंड दिस विल हैपन. एक फ्लावर से धोखा खा के कि वो एक फीमेल बी है, अगर सूडो कॉप्यूलेशन होता है, सो द पॉलन डस्ट्स गेट ऑन टू दैट पर्टिकुलर मेल बी, एंड देन व्हेन द मेल बी अगेन सूडो कॉप्यूलेट्स विद अनदर फ्लावर अज्यूमिंग इट टू बी अ फीमेल बी, तो वो पॉलन डस्ट ट्रांसफ़र हो जाएंगे, और उससे क्या हो जाएगा, देर विल बी ट्रांसफ़र ऑफ पोलेंस
helping the flower in pollination, helps the flower in pollination. तो आपको दिख रहा है कि एक सेक्शुअल डिसीट जो है वो यूज होता है इन द केस ऑफ मेडिटेरेनियन ऑर्किड्स. सो दीज आर अ फ्यू एग्जांपल्स विच यू हैव टू और यू शुड रिमेंबर रिलेटेड टू द म्यूचुअलिज्म और द म्यूचुअल रिलेशनशिप वेर इन बोथ द पार्टीज विल बी बेनिफिटेड, राइट. अब हम देखते हैं अगला वाला जो है. आई थिंक वी हैव ऑलरेडी लाइक यू नो हैव गुड टाइम लिमिट फॉर दिस पर्टिकुलर वीडियो. आई हैव थॉट दैट आई विल इंक्लूड कॉम्पिटिशन हियर, बट नॉनदलेस आई विल मेक अनदर वीडियो ऑन कॉम्पिटिशन एंड देन फर्दर ऑल द अदर काइंड ऑफ इंटरेक्शंस वील सी इन दैम, बिकॉज वेरी लेंथी एग्जाम्पल्स आर गिवन और बुक से हो सकता है आप लोग को थोड़ा समझने में मुश्किल आए. सो आई एम ट्राइंग टू सिंप्लीफाइंग द एग्जाम्पल्स फॉर यू सो दैट यू ईजिली अंडरस्टैंड अबाउट दीज रिलेशंस ऑल्सो, दीज इंटरेक्शंस ऑल्सो एंड देन वॉट आर द एसोसिएटेड एग्जाम्पल्स. सी इट्स वेरी ईजियर टू रिमेंबर दिस टेबल, देर इज नथिंग मच इन दिस टेबल. वट स्लाइटली डिफिकल्ट हियर इज द वेन यू हैव टू अंडरस्टैंड कि इनको हम कैसे एग्जाम्पल्स के थ्रू याद करेंगे. ठीक है, ये प्लस माइनस जीरो जीरो याद रखना तो इट्स नॉट दैट टफ. सो आई सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो एंड विल कंटिन्यू फ्रॉम डिफरेंट अदर काइंड ऑफ इंटरेक्शंस. होप दीज सेशंस आर हेल्पफुल टू यू. इफ दे आर, प्लीज डू लाइक, कॉमेंट, शेयर एंड सब्सक्राइब. थैंक यू सो मच. बाय बाय, टेक केयर.